मार्केट के प्रोटीन पाउडर्स भूल जाएँगे जब आप एक बार इस रेसिपी को बनाएँगे। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 2 बड़े चम्मच रोस्टेड चना ले लिए हैं। इसे हमने ब्लेंडर जार में डालकर इसका पाउडर बना लिया। अब उस पाउडर में हम ऐड करेंगे 1 बड़ा ग्लास दूध। दूध यहाँ पर कच्चा नहीं इस्तेमाल करना है, बॉइल्ड मिल्क का इस्तेमाल करेंगे। रूम टेम्परेचर पे हो उसके बाद आप उसका यूज़ कर सकते हैं या फिर ठंडा दूध भी इसमें डाल सकते हैं। एक मैंने यहाँ पर बनाना ले लिया है, वो ऐड कर दिया है। साथ ही मैंने कुछ डेट्स ले लिए हैं, उनके सीड्स निकाल के ऐड किए हैं और थोड़ा-सा हम इसमें गुड़ ऐड कर देंगे। आपकी हेल्दी और टेस्टी स्मूदी बनकर तैयार है। आप इसे महीने भर कंज़्यूम कीजिए। मार्केट के जो प्रोटीन पाउडर्स होते हैं ना, उन्हें बिल्कुल ही आप भूल जाएँगे।